Hello students, welcome to my channel NCERT Expert. We are doing line-to-line explanation of the chapter Reproduction in Animals from class 8 Science. We have done about sexual reproduction. Now our topic is asexual reproduction. We have learnt about reproduction in familiar animals. हम कुछ एनिमल्स के अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसके बारे में हम पढ़ चुके हैं. बट व्हाट अबाउट वेरी स्मॉल एनिमल्स लाइक हाइड्रा एंड माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स लाइक अमीबा. जो बहुत छोटे एनिमल्स होते हैं जैसे हाइड्रा है और माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको हम माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं जैसे अमीबा है, इनके अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होता है. सबसे पहले हम करेंगे रिप्रोडक्शन इन हाइड्रा. इन ईच हाइड्रा देयर में बी वन और मोर बल्जेस. हाइड्रा के अंदर एक या एक से ज़्यादा बल्जेस होते हैं. यहाँ पे ये जो बल्जेस दिख रही है आपको, दीज आर नोन एज बर्ड्स. इन बल्जेस से ही नया इंडिविजुअल बनता है, इनको बोलते हैं बर्ड्स. न्यू इंडिविजुअल्स डेवलप एज आउटग्रोथ फ्रॉम ए सिंगल पेरेंट. नए इंडिविजुअल्स आउटग्रोथ की तरह डेवलप होते हैं और एक सिंगल पेरेंट से डेवलप होते हैं. तो ऐसा रिप्रोडक्शन जिसके अंदर केवल एक सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है उसको बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सिंस न्यू इंडिविजुअल्स डेवलप फ्रॉम द बर्ड्स इन हाइड्रा, दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन इज नोन एज बर्डिंग. नए इंडिविजुअल्स बर्ड से बनते हैं तो इस टाइप के एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को बर्डिंग बोलते हैं. दिस इज़ हेयर बर्डिंग इन हाइड्रा. यहाँ पे एक छोटा सा बर्ड बना हुआ है और ये बाद में ग्रोथ होती है और लास्टली ये पेरेंट से डिटैच हो जाता है और नया इंडिविजुअल बन जाता है. तो इसको बर्डिंग बोलते हैं, बर्डिंग इन हाइड्रा. एंड दिस इज ए टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. Another method of asexual reproduction is observed in microscopic organism amoeba. और अमीबा के अंदर asexual reproduction होता है, इसके अंदर बाइनरी फ्यूजन होता है. तो अमीबा के बारे में आप जानते हैं, अमीबा की शेप कैसी होती है, इरेगुलर होती है, ये यूनिसेलुलर होता है. Amoeba is a single-celled organism. Begins the process of reproduction by the division of its nucleus into two nuclei. तो इसके अंदर जो रिप्रोडक्शन का प्रोसेस होता है वो कैसे शुरू होता है, जो इसका न्यूक्लियस होता है वो दो पार्ट के अंदर डिवाइड हो जाते हैं, दो न्यूक्लियस बन जाते हैं. उसके बाद क्या होता है, जो अमीबा की बॉडी है वो अमीबा की बॉडी और डिवाइड हो जाती है दो पार्ट्स के अंदर, और दोनों पार्ट्स के अंदर अलग अलग न्यूक्लियस चला जाता है. उसके बाद फाइनली दो अमीबा बन जाते हैं. दिस इज़ फॉलोड बाई डिवीज़न ऑफ इट्स बॉडी इंटू टू. बॉडी की डिवीज़न हो जाती है, हर पार्ट के अंदर न्यूक्लियस आ जाता है. फाइनली टू अमीबा आर प्रोड्यूस्ड. और फाइनली क्या होता है, दो अमीबा बन जाते हैं एक पेरेंट अमीबा से. दिस टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन विच एन एनिमल रिप्रोड्यूसेस बाय डिवाइडिंग इनटू टू इंडिविजुअल्स. तो इस तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसके अंदर एक एनिमल रिप्रोड्यूस करता है अपने आप को डिवाइड करके और दो इंडिविजुअल्स बनते हैं, उसको बोलते हैं बाइनरी फ्यूजन. अपार्ट फ्रॉम बर्डिंग एंड बाइनरी फ्यूजन, बर्डिंग और बाइनरी फ्यूजन के अलावा भी और ऐसे मेथड्स हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के जिसके अंदर एक सिंगल पेरेंट नए इंडिविजुअल को, यंग वंस को प्रोड्यूस करता है. इनको आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे. नाउ इज़ द स्टोरी ऑफ डॉली द क्लोन. डॉली की स्टोरी क्या है, ये क्लोन था. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो व्हाट इज़ क्लोनिंग. क्लोनिंग इज प्रोडक्शन ऑफ एन एग्जैक्ट कॉपी ऑफ ए सेल. क्लोनिंग क्या है, एक एग्जैक्ट कॉपी, बिल्कुल सेम कॉपी एक सेल की. और क्लोनिंग किसने परफॉर्म की थी, सबसे पहले इयान विल्मट ने और उसके कुलीग्स ने मिलके ये क्लोनिंग का जो प्रोसेस है ये किया था. और ये कहाँ पे है, स्कॉटलैंड के अंदर एडिनबर्ग में रोजलिन इंस्टीट्यूट के अंदर हुआ था. और उन्होंने एक शिप क्लोन की थी, उसका नाम था डॉली. और डॉली का जन्म हुआ था 5 जुलाई 1996 को. और ये सबसे पहला मैमल था जिसको क्लोन किया गया था. ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ क्लोनिंग डॉली, a cell was collected from the mammary gland of a female fin dorset sheep. क्लोनिंग, डॉली को क्लोनिंग करने के प्रोसेस के दौरान क्या किया गया था, जो डॉर्सेट शिप है, फिन डॉर्सेट शिप है, इसमें से एक सेल ली गई थी मेमरी ग्लैंड्स में से. साइमल्टेनियसली एन एग वाज ऑब्टेन्ड फ्रॉम ए स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी.
और जो स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी है इसमें से क्या लिया गया था, एक एग लिया गया था। द न्यूक्लियस वॉज रिमूव फ्रॉम द एग, और इसका न्यूक्लियस निकाल दिया गया था। देन द न्यूक्लियस ऑफ द मेमरी ग्लैंड सेल, जो फिन डॉर्सेट शिप थी इसका न्यूक्लियस निकाल कर एग में डाल दिया गया। डेवलपमेंट, द एग दस प्रोड्यूस्ड वाज इम्प्लांटेड इनटू द स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी, और जो एग था उसको बाद में स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी के अंदर इम्प्लांट किया गया। डेवलपमेंट ऑफ दिस एग फॉलोड नॉर्मली, इस एग की जो डेवलपमेंट है बिल्कुल नॉर्मल हुई, और फाइनली डॉली वाज बोर्न, और फाइनली डॉली का जन्म हुआ। दो डॉली वाज गिवन बर्थ बाय स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी, स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी ने इसको जन्म दिया था, लेकिन इसके अंदर कोई भी कैरेक्टर स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी का नहीं था। डॉली डिड नॉट शो एनी कैरेक्टर ऑफ स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी। डॉली वाज ए हेल्दी क्लोन ऑफ फिन डॉर्सेट शिप, डॉली फिन डॉर्सेट शिप का एक हेल्दी क्लोन थी, एंड प्रोड्यूस सेवरल ऑफस्प्रिंग ऑफ हर ओन थ्रू सेक्सुअल मीन्स। अनफॉर्चुनेटली डॉली डाइड ऑन 14 फरवरी 2008 ड्यू टू ए सर्टेन लंग डिजीज़ की वजह से मर गई थी ये। Since Dolly, several attempts have been made to produce cloned mammals. However, many die before birth or die soon after birth. डॉली के बाद बहुत सी कोशिशें की गई क्लोन्ड मैमल्स को प्रोड्यूस करने की, लेकिन कुछ बर्थ के दौरान तो कुछ बर्थ के बाद मर गए। द क्लोन्ड एनिमल्स आर मैनी टाइम्स फाउंड टू बी बोर्न विद सीवियर एबनॉर्मेलिटीज़। जो क्लोन्ड एनिमल्स होते हैं इनके अंदर बहुत ज़्यादा एबनॉर्मेलिटीज़ पाई जाती हैं। फिन डॉर्सेट शिप के अंदर जो मेमरी ग्लैंड्स थे यहाँ से सेल ली गई, और सेल का न्यूक्लियस निकाल कर जो स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी थी इसके एग के अंदर डाल दिया गया, और इसका जो एग था इसका न्यूक्लियस रिमूव कर दिया गया। न्यूक्लियस इसमें यूज़ हुआ फिन डॉर्सेट शिप का, और एग यूज़ हुआ इसके अंदर स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी का, और बाद में इम्प्लांट किया गया इसको स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी के अंदर। लेकिन जो डॉली थी उसके अंदर स्कॉटिश ब्लैक फेस एवी का कोई करैक्टर नहीं था, केवल ये फिन डॉर्सेट शिप जैसी ही थी, क्योंकि इसका न्यूक्लियस यूज़ किया था। न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं, क्रोमोसोम्स के अंदर जीन्स होते हैं, और जीन्स के द्वारा ही इसके डॉली के अंदर फिन डॉर्सेट शिप के कैरेक्टर्स ही आए थे। हैव यू हर्ड ऑफ टेस्ट ट्यूब बेबीज़, एक टॉपिक रहता है आपका, आपने टेस्ट ट्यूब बेबीज़ के बारे में सुना है। सम वुमेन ओविडक्ट्स आर ब्लॉक्ड, कुछ वुमेन ऐसी होते हैं जिनके अंदर ओविडक्ट्स ब्लॉक होते हैं, एंड दीज आर अनेबल टू बियर बेबीज़ बिकॉज स्पर्म्स कैन नॉट रीच द एग फॉर फर्टिलाइजेशन, और ये बेबीज़ को बियर नहीं कर सकती क्योंकि जो एग होते हैं उनके पास स्पर्म्स पहुंच नहीं पाते और एग फर्टिलाइज नहीं हो पाता। इन सच केसेस डॉक्टर्स कलेक्ट फ्रेशली रिलीज्ड एग एंड स्पर्म्स एंड कीप देम टुगेदर फॉर ए फ्यू आवर्स। तो ऐसे केसेस में क्या करते हैं, डॉक्टर्स फ्रेशली रिलीज्ड एग और स्पर्म्स को इकट्ठा रख देते हैं कुछ घंटों के लिए, और इसको बोलते हैं IVF और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन आउटसाइड द बॉडी के बाहर फर्टिलाइजेशन होती है। इन केस फर्टिलाइजेशन अक्कर्स, जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो जाइगोट बनता है, और जाइगोट को 1 वीक के लिए डेवलप करने के लिए छोड़ दिया जाता है, और बाद में इसको मदर के यूटिरस में सेट किया जाता है। कंप्लीट डेवलपमेंट टेक प्लेस इन द यूटिरस एंड बेबी इज़ बोर्न लाइक एनी अदर बेबी, और यूटिरस के अंदर कंप्लीट डेवलपमेंट हो जाती है और बेबी को जन्म दिया जाता है। बेबीज़ बोर्न थ्रू दिस टेक्निक आर नोन एज टेस्ट ट्यूब बेबीज़, और इस टेक्निक के थ्रू जो बेबीज़ बोर्न होते हैं उनको टेस्ट ट्यूब बेबीज़ कहा जाता है। साइंस, व्हाट यू हैव लर्नड, आपने इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो से क्या सीखा, ये इस चैप्टर की समरी है। अगर आप इस चैप्टर की समरी को भी ध्यान से समझ लेंगे तो आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। देयर आर 2 मोड्स बाय विच एनिमल्स रिप्रोड्यूस, रिप्रोडक्शन के 2 टाइप्स होते हैं, 2 मोड्स होते हैं। फर्स्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेकंड है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन रिजल्टिंग फ्रॉम द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट्स इज कॉल्ड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का फ्यूज़न होता है। द रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स इन फीमेल इंक्लूड ओवरीज, ओविडक्ट्स एंड यूटिरस। फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं 2 ए पेयर ऑफ ओवरीज, ओविडक्ट्स, इनको फेलोपियन ट्यूब्स भी बोलते हैं, और यूटिरस। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स इन मेल इंक्लूड टेस्टिस, स्पर्म डक्ट्स एंड पेनिस, और मेल के अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वे ए पेयर ऑफ टेस्टिस, ए पेयर ऑफ स्पर्म डक्ट्स एंड पेनिस। द ओवरी प्रोड्यूसेस फीमेल गैमेट्स कॉल्ड ओवा, ओवरी के अंदर फीमेल गैमेट्स प्रोड्यूस होते हैं उनको बोलते हैं ओवा और एग।
और टेस्टिस प्रोड्यूस मेल गैमेट्स कॉल्ड स्पर्म्स, और टेस्टिस के अंदर मेल गैमेट्स प्रोड्यूस होते हैं, उनको बोलते हैं स्पर्म्स। द फ्यूज़न ऑफ ओवम एंड स्पर्म इज कॉल्ड फर्टिलाइजेशन। जो फर्टिलाइजेशन होता है उसके अंदर फ्यूज़न होता है मेल और फीमेल गैमेट्स का, मेल गैमेट स्पर्म और फीमेल गैमेट ओवम, और फर्टिलाइज्ड एग को बोलते हैं जाइगोट। फर्टिलाइजेशन दैट टेक प्लेस इनसाइड द फीमेल बॉडी इज कॉल्ड इंटरनल फर्टिलाइजेशन। जो फीमेल बॉडी के अंदर होती है फर्टिलाइजेशन उसको बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। और एग्जांपल्स हैं ह्यूमन बींग्स, हैंस, काउज एंड डॉग्स। लेकिन जो फर्टिलाइजेशन होती है आउटसाइड द फीमेल बॉडी वो होती है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। एग्जांपल्स हैं फ्रॉग, फिश एंड स्टार फिश। यहाँ तक हमने किया था फ्यूज़न ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज़ नोन एज फर्टिलाइजेशन, और फर्टिलाइज्ड एग को बोलते हैं जाइगोट। यहाँ से आगे आएगा द जाइगोट डिवाइड्स रिपीटेडली टू गिव राइज टू एन एम्ब्रियो। जाइगोट बार बार डिवाइड होता है और एक ग्रुप ऑफ सेल्स बन जाता है, बॉल ऑफ सेल्स, ये वो इसको वो कहते हैं एम्ब्रियो। द एम्ब्रियो गेट्स एम्बेडेड इन द वॉल ऑफ द यूटेरस फॉर फर्दर डेवलपमेंट। और जो बाकी की जो डेवलपमेंट होती है, रिमेनिंग डेवलपमेंट होती है एम्ब्रियो की, ये होती है यूटेरस के अंदर, और इसके लिए एम्ब्रियो यूटेरस की वॉल्स के अंदर सेट हो जाता है। द स्टेज ऑफ द एम्ब्रियो इन विच ऑल द बॉडी पार्ट्स आर आइडेंटिफाइबल इज कॉल्ड फीटस। और एम्ब्रियो की वो स्टेज जिसके अंदर सारे बॉडी पार्ट्स को आइडेंटिफाई किया जा सकता है उसे कहते हैं फीटस। एनिमल्स सच एज ह्यूमन बींग्स, काउज एंड डॉग्स विच गिव बर्थ टू यंग वंस आर कॉल्ड विविपेरस। और दो टाइप के एनिमल्स होते हैं, विविपेरस और ओविपेरस। तो विविपेरस वे होते हैं जो अपने छोटे बच्चों को जन्म देते हैं, और जो अंडे देते हैं जैसे हैन है, फ्रॉग है, लिजार्ड है, बटरफ्लाई है, विच ले एग्स आर नोन एज ओविपेरस। तो ओविपेरस के लिए हम इस तरह का सिंबल यूज़ करते हैं, और विविपेरस के लिए हम इस तरह का सिंबल यूज़ करते हैं। ठीक है। द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ लार्वा इनटू एडल्ट थ्रू ड्रास्टिक चेंजेस कॉल्ड मेटामॉर्फोसिस। लार्वा का एडल्ट में चेंज होना और उसके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस आना, इसको बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। द टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन इन विच ओनली सिंगल पेरेंट, ऐसा रिप्रोडक्शन जिसके अंदर केवल सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जैसे हाइड्रा में न्यू इंडिविजुअल्स बनते हैं बर्ड से, और इस मेथड को, इस ए सेक्सुअल मेथड को, रिप्रोडक्शन के मेथड को बोलते हैं बडिंग। अमीबा के अंदर रिप्रोडक्शन होता है, ये अपने आप को डिवाइड कर लेता है, इस टाइप के रिप्रोडक्शन को बोलते हैं बाइनरी फ्यूजन। इसी के साथ इस चैप्टर की समरी ख़त्म होती है, और नेक्स्ट टाइम मैं आपको कराऊंगी इस चैप्टर की बैक एक्सरसाइज। थैंक यू बच्चों।